Hello students, welcome to Chanakya Academy's online classes. This is standard 10th class, English medium, subject social science. Dear students, today we will learn about chapter number 8, natural resources. Okay, this is a revision lecture and some students ask about the chapter number 8 that they want to learn once more. Okay, chapter 8 and chapter number 16, they need some clarity and they need some revision. So I am taking this from this lecture, chapter number 8. Okay, natural resources. So dear students, from the introduction, human needs can be satisfied patiently or completely through resources. There are thousands of elements in nature, but we cannot call all them resources. These elements can be called resources only when these are utilized by man through his special knowledge and expertise. Means hum dekhe ki jo cheeze hain, the human needs hamari jo as a human jo hame zarurat hai, aise cheeze jo hame satisfy karti hai, wo sare resources kuch na kuch hote hain. Thousands of elements in nature are available, बट हम सबको रिसोर्स नहीं बोल सकते. ओके, एवरीथिंग इज नॉट रिसोर्स. सम एलिमेंट्स जो हैं दैट कैन बी कॉल्ड रिसोर्सिस ओनली, कब कहते हैं, व्हेन देर आर यूटिलाइज्ड बाय मैन थ्रू हिज स्पेशल नॉलेज एक्सपर्ट. मीन्स उसको, उस रिसोर्स को अब मैन यूटिलाइज करता है, यूज करता है थ्रू स्पेशल नॉलेज एक्सपर्टाइज, तब वो रिसोर्स बनता है हमारे लिए. इन अदर वर्ड, द थिंग्स ऑन विच the man is dependent, human needs can be fulfilled by them, and man has the physical and intellectual capacity to utilize them can be called resources. One more thing which is important, dear students, that in other words we can say that the things on which man is dependent, okay, one more point, the things jo cheeze which man is dependent and some human needs can be fulfilled, jo human need hai wo fulfill hoti hai by them. By means किससे? Resources, चीज है, elements. And man has physical and intellectual capacity. और human के पास क्या है? Physical and intellectual capacity है to utilize them, उसे use करने की. इसे हम क्या बोलते हैं? Resources. This is clear definition of resources. In this way, anything which is used to fulfill the human needs becomes a resource. Okay. तो in a short, we can say that anything, any elements, anything can is used to fulfill the human needs. Jo human needs fulfill kar sakti hai, it becomes a resource. Not every element that is available in nature, we cannot say it's a resource. Okay. Yes. In ancient time, we say that man did not know about the minerals buried within the land, so these were not resources at that time. ओके, एंशियंट टाइम में जो मिनरल्स है वो लैंड में नीचे थे, सो वी कैन नॉट से इट इज रिसोर्स. बट टुडे देर आर एक्सट्रीमली यूजफुल, बट नाउ अ डेज इट इज यूजफुल एलिमेंट एंड ड्यू टू देर यूटिलिटी और से यूज होता है. एंड द डेवलपमेंट टेक्निक ऑफ माइनिंग, और डेवलप्ड हुई है टेक्निक ऑफ माइनिंग, वो डेवलप हुई इज देर, सो वी कैन से मिनरल्स एज अ रिसोर्स, एज अ नेचुरल रिसोर्स. So the natural resources should have both virtues of utility and capacity to work. Means natural resources ke paas do cheez hai, they have two virtues, both of virtues like utility and capacity to work. The resources are made of interaction of three, nature, man and the culture. Resources teen interaction, like nature jo yahan se available hota hai, utility man एंड द कल्चर, मीन्स उसे याद रखना कि क्या क्या चीज़ें उसे की हुई है. सो दिस इज द बेसिक ऑफ रिसोर्सिस, नेचुरल रिसोर्सिस. नेक्स्ट पॉइंट इज यूज ऑफ रिसोर्सिस. रिसोर्सिस आर यूजफुल इन मैनी वेज. वी लर्न अबाउट इट्स रोल ग्रेजुअली एवरी स्टेज ऑफ ह्यूमन लाइफ. ऑल एक्टिविटीज फ्रॉम एग्रीकल्चर टू इंडस्ट्रीज अल्टीमेटली डिपेंड ऑन नेचुरल रिसोर्सिस. ओके, एवरी इंडस्ट्री इज बेस्ड ऑन नेचुरल रिसोर्सिस, इवन इट इज एग्रीकल्चर और वट एवर. Let us know about first resource as a food, second is resource as a source of raw material, and resource is as energy resources. First, जो resource है जो हम use करते हैं as a food,
Okay, various food requirements of man are compiled by various resources. जो food है, जो various food requirements of man are compiled by various resources. Means it can be made by compiled by man or human being. Fruits grow naturally. Those natural resources like fruits, it grow naturally. Various crops obtained through agriculture, milk and its products, and meat obtained through domestic animals, fish and other aquatic animals from reservoirs, honey prepared by honeybees, etc. are used as a food items. एक रिसोर्स है जो हम एज अ फूड यूज करते, लाइक फ्रूट्स है, क्रॉप्स है, थ्रू एग्रीकल्चर हम लेते, लाइक मिल्क है, मीट है, ओके, थ्रू डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स लाइक एनिमल, फिश एंड अदर एनिमल्स जो रिजर्व है, लाइक हनी प्रिपरेशन है, हनी बीज है. दीज आर द फूड आइटम्स एंड दीज आर द रिसोर्सेज एज अ फूड. नेक्स्ट रिसोर्स जो है एज अ सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल, जो हम रॉ मटेरियल में यूज़ करते हैं, लाइक वेरियस गुड्स ऑब्टेन्ड फ्रॉम फॉरेस्ट, जो फॉरेस्ट में से मिलते हैं, सम एग्रो प्रोडक्ट्स है, वूल है, हाइड्स एंड मीट अवेलेबल है, जो एंटी एनिमल्स, मिनरल्स एट्सेट्रा फ्रॉम द रॉ मटेरियल्स, सो मैनी इंडस्ट्रीज. सो दीज रिसोर्सेज आर यूज एज अ सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल, लाइक फॉरेस्ट, सम एग्रो प्रोडक्ट्स एंड वूल्स एंड सम मीट. दीज आर दी अवेलेबल फ्रॉम मिनरल्स एंड एनिमल्स and some raw materials for many industries. Resources as energy resource. Some resources we use as energy resources, like we use coal, petroleum, natural gas. These are the sources of energy as fuel in industry as well as domestic fuel. We use some coal and petroleum as a fuel industry, and as well as we use as a domestic fuel and car and bike, etc. Besides, energy can be generated through solar insolation, wind, sea waves, tides, ebbs and waterfalls. And some energy can be generated through solar insolation, means solar energy, wind energy, sea or sea waves may say, then tides and ebbs, then waterfalls, then energy. So, the resources, these are the natural resources, and we use them as energy resources. Okay, so these are the use of resources. Next point is types of resources. How many types of resources that we use? First point, resources are classified as followed. Kaisa classify karte? On the basis of ownership. Second, on the basis of reavailability. On the basis of distribution centers. Means ek to ownership se. लाइक किसका ओनरशिप होती है, लाइक कहाँ से उसके जो मेन सोर्स कहाँ है. ऑन द री अवेलेबल, फिर से अवेलेबल हो सकता है कि नहीं. एंड ऑन द बेसिस ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर, और डिस्ट्रीब्यूशन मीन्स कहाँ से मिलता है वो उसके थ्रू जो है. तो ओके, तो फॉलोइंग टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज ऑन द बेसिस ऑफ ओनरशिप. फर्स्ट, जो ओनरशिप बेस्ड है वो, तो उस वो देखते हैं कि कौन से जो है जो ओनरशिप. ओके, फर्स्ट फॉर इवन ओनरशिप, देन उसकी डिटेल एंड एग्जाम्पल्स. फर्स्ट नंबर, इंडिविजुअल रिसोर्सेज मीन्स ओनली वन रिसोर्सेज अपने है लिए, लाइक ओन बाय एन इंडिविजुअल और अ फैमिली, लाइक लैंड है, बिल्डिंग है, एट्सेट्रा. दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ ओनरशिप ऑन फर्स्ट इंडिविजुअल रिसोर्स. सेकेंड, नेशनल रिसोर्सेज मीन्स पूरे कंट्री के लिए यूजफुल, ओन बाय कंट्री और रीजियन, कुछ प्लेस और कंट्री के लिए यूजफुल, लाइक आर्मी, इंटरनेशनल ट्रेड. दीज आर द एग्जाम्पल्स. ग्लोबल रिसोर्सिस, सो ऑल फिजिकल और नॉन फिजिकल रिसोर्सिस विच आर यूज फॉर ह्यूमन वेलफेयर, जो ह्यूमन वेलफेयर के लिए यूज होता है, दैट फिजिकल और नॉन फिजिकल रिसोर्सिस, लाइक रिसोर्सिस ऑफ कॉमन ओनरशिप ऑल द नेशंस एंड द वर्ल्ड ऑफ द वर्ल्ड. नेक्स्ट जो पॉइंट है, रिसोर्सेज क्लासिफाइज एज फॉलोज ऑन बेसिस ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन एरिया, डिटेल्स एंड एग्जाम्पल्स. फर्स्ट, यूनिवर्सल रिसोर्स मीन्स डिटेल्स, यूजफुल गैसेज इन द एटमोसफियर, जो एटमोसफियर में यूनिवर्सल पूरे ब्रह्मांड के लिए जो यूजफुल है वो रिसोर्स.
लाइक गैसेस है हाइड्रोजन, सॉरी ऑक्सीजन है लाइक हाइड्रोजन है वो इन द एटमोसफियर, लाइक ऑक्सीजन नाइट्रोजन, ओके। सेकेंड जनरली अवेलेबल रिसोर्स, जो अवेलेबल रिसोर्स है लाइक इजीली अवेलेबल है लाइक लैंड है, सोइल है, वाटर, पेस्टर लैंड, दीज आर द एग्जाम्पल्स। थर्ड इज रेयर रिसोर्सेज, जो कम मिलते हैं यूज़ होते हैं और रेयर मटेरियल्स हैं, दोज अवेलेबल एट लिमिटेड प्लेस, जो लिमिटेड प्लेस में मिलते हैं, लाइक मिनरल्स लाइक कोल है, पेट्रोलियम, वो पूरे इंडिया में नहीं मिलता है या पूरे वर्ल्ड में नहीं, कुछ कुछ कंट्री हैं वहाँ कॉपर गोल्ड मीन्स रेयर रिसोर्सेज है, अवेलेबल एट लिमिटेड प्लेस। फोर्थ इज सॉलिटरी रिसोर्सेज, मीन्स मिनरल्स अवेलेबल ओनली एट वन और टू प्लेस इन द वर्ल्ड में, एक और दो ही जगह मिल सकते हैं ऐसे, लाइक क्रोलाइट विच इज़ अवेलेबल ओनली इन ग्रीनलैंड, लाइक ग्रीनलैंड में ही मिलता है। तो कुछ ऐसे रिसोर्सेज जो कम यूज होते हैं, मीन्स कहीं पे ही मिलते हैं। यू कुड अंडरस्टैंड डिटेल ऑफ टू टाइप्स, रिसोर्सेज कैन बी क्लासिफाइड बाई द मैथड ऑल्सो, वेर इन देर इज क्लासिफाइड इंटू टू टाइप्स ऑफ रिन्यूएबल एंड नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज। ओके, जो अब नेचुरल रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज, सम रिसोर्सेज प्रोड्यूस देमसेल्फ एज पर देर यूसेज ड्रिंकिंग अ स्पेसिफिक टाइम, ड्यूरिंग स्पेसिफिक टाइम, इन अदर वर्ड्स दीज आर इनएग्जॉस्टिबल, मीन्स सम रिसोर्स हैं जो रिप्रोड्यूस हो सकते हैं एज पर देर यूजिंग ड्यूरिंग द स्पेसिफिक, और कुछ उसका यूज़ होता है और स्पेसिफिक टाइम में उसको रिप्रोड्यूस किए जा सकते हैं। इन अदर वर्ड वी कैन से दीज आर इनएग्जिस्टेबल, मीन जो ख़त्म नहीं होते वो, सोलर इंसुलेशन, विन, बर्ड्स, एनिमल्स, वायरसोस एट्सेट्रा फॉल अंडर दिस, मीन्स ये ऐसी चीज़ें जो कभी ख़त्म नहीं होती, सोलर एनर्जी हो या विंड है वो, बर्ड्स है वो, ऑल टाइम मिलते वाले हैं चीज़ें, दीज आर कॉल्ड रिन्यूएबल रिसोर्स, और उसे क्या बोलते हैं रिन्यूएबल रिसोर्स। जो नॉन रिन्यूएबल हैं, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज आर दोज विच कैन नॉट बी रीयूज, जो रीयूज नहीं हो सकता, फिर से नहीं मिलने वाला वैसे, एंड अंडर दे कैन नॉट रिप्रोड्यूस और कैन नॉट बी रिफॉर्म्ड इन योर फ्यूचर। ओके, लाइक मिनरल्स है, कोल, नेचुरल गैस है, पेट्रोलियम एट्सेट्रा इंक्लूड इन दिस कैटेगरी, मीन्स एक जगह कोई माइन है वहाँ कोई मिनरल में लाइक कॉपर है, तो हम निकालते निकालते कुछ एक समय ऐसा आ जाएगा कॉपर ख़त्म हो जाएगा ये वहाँ से, तो दीज आर द नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज, वो हम रिन्यू नहीं कर सकते, रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। प्लानिंग एंड कंजर्वेशन ऑफ रिसोर्सेज, मीन्स कैसे प्लानिंग करें और कैसे उसको कंजर्व कर सकते हैं, हम रख सकते हैं फॉर लॉन्ग टाइम। ह्यूमन नीड्स आर अल्टीमेट एड वाइल द रिसोर्सेज आर लिमिटेड, मीन्स जो अगर रिसोर्स लिमिटेड है तो हमारी नीड अनलिमिटेड है तो वो ख़त्म हो ही जाएगा रिसोर्स। ड्यूरिंग लास्ट 100 ईयर्स यूसेज ऑफ द रिसोर्सेज हैज इंक्रीज्ड वेरी मच ड्यू टू द एक्स्ट्राऑर्डिनरी डेवलपमेंट इन साइंस एंड टेक्नोलॉजी एंड ड्यू टू पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, मीन्स ड्यूरिंग लास्ट 100 ईयर्स वी कैन सी दैट दोज आर द रिसोर्सेज एंड यूजेज एंड यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज हैज़ इंक्रीज्ड। रीज़न क्या है, एक्स्ट्रा और डेवलपमेंट हुआ है किसमें, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, एंड ड्यू टू सम पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, मीन्स पॉपुलेशन बढ़ी है इसके लिए उसकी जो डिमांड है रिसोर्स का यूसेज है वो इंक्रीज हुआ है। सीवियर इम्प्लीकेशंस विल हैव टू बी एक्सपीरियंसड इन फ्यूचर इफ अ सीरियस थॉट इज नॉट गिवन टू दिस मैटर, मीन्स जो इम्प्लीकेशन है वो इतनी अच्छी नहीं है। विल हैव टू बी एक्सपीरियंस इन फ्यूचर ऑफ सीरियस थाट्स नॉट गिवन दिस मैटर, मीन्स फ्यूचर में उसे बचाने के लिए अब उसकी जो हमें सीरियसनेस लानी होगी और उसे कम यूज़ करना होगा। सो इट इज़ द ड्यूटी ऑफ ऑल ऑफ अस टू कंजर्व रिसोर्सिस फॉर फ्यूचर जनरेशन, मीन्स इट इज़ अवर मॉरल ड्यूटी टू सेव दीज रिसोर्सिस फॉर फ्यूचर जनरेशन्स। रिसोर्सेज शुड बी कंजर्व एंड शुड बी यूज रेशनली, मीन्स जो भी रिसोर्स है वो उसे रिसेव भी करना है एंड उसे रेशनली मीन्स कम यूज़ करना है, एज पर नीड यूज़ करना है, ऐसे ही नहीं कि हाथ में आए तो पूरा यूज़ कर लो। द वर्ड कंजर्वेशन इज डायरेक्टली रिलेटेड टू द स्कैरसिटी ऑफ रिसोर्सेज, मीन्स कंजर्वेशन वर्ड है डायरेक्टली कहाँ रिलेट होता है, स्कैरसिटी ऑफ रिसोर्सेज, अगर हम कंजर्व नहीं करते, अगर हम बचाएंगे नहीं उसे तो वो स्कैरसिटी आएगी ही, ख़त्म हो जाएगी। If the resources are exploited at the current rate,
where they are exploited haphazardly and irrationally, then it will be a dream to maintain the development in the current lifestyle. As it, the resources are exploited, other resources khatam ho gaye. एक करंट रेट अभी जो जैसे ख़त्म हो रहे ऐसे ख़त्म हो गए, तो वो एक एक ऐसा टाइम आएगा कि हमारा ड्रीम रह जाएगा कि इसे मेंटेन करना और डेवलपमेंट के लिए हमारी लाइफस्टाइल में ख़त्म हो जाएंगे. इट इंक्लूड्स थिंग्स लाइक इट्स रेशनल यूसेस, इट्स कंजर्वेशन एंड रीयूसेस. मैं उसमें क्या था कि उसका यूज़ रेशनल मीन्स कम यूज़, इट्स कंजर्वेशन उसका जो सेव करना है वो, एंड री यूसेज उसके फिर से री यूज करने वाले एक बनाना. वैन देर इज अ डेंजर ऑफ एग्जिस्टेंस ऑफ लाइफ ऑफ अ ट्री और ह्यूमन लाइफ, द अरेंजमेंट मेड फॉर इट इज कॉल्ड कंजर्वेशन. वॉट इज कंजर्वेशन? डेंजर ऑफ एग्जिस्टेंस, अगर वो रिसोर्स ख़त्म होने की कगार पे है, ऑफ द लाइफ ऑफ ट्री और ह्यूमन, लाइक कोई ट्री है और उसके ख़त्म होने वाले या ह्यूमन लाइफ है, दो अरेंजमेंट मेड इट इज़ कॉल्ड, और जो उसके लिए वो ख़त्म ना हो उसके लिए जो अरेंजमेंट है इट इज़ कॉल्ड कंजर्वेशन. लेट्स अंडरस्टैंड अबाउट प्लानिंग एंड द कंजर्वेशन रिसोर्सेज इन डिटेल. विच पॉइंट शुड वी हैव टू फॉलो? फर्स्ट ऑफ ऑल, सो गेदर इंफॉर्मेशन अबाउट अवेलेबिलिटी ऑफ यूटिलाइज्ड, अनयूटिलाइज्ड एंड प्रोबेबल रिसोर्सेज ऑफ एनी रीजन और कंट्री एज अ यूनिट. Means we have to collect some information about availability, कि कितने अवेलेबल है, जो यूटिलाइज्ड है या अनयूटिलाइज्ड, प्रोबेबल रिसोर्स जो इन फ्यूचर वो हमें मिल सकते हैं, तो उसका एक यूनिट बनाना और कुछ रीजन और कंट्री में एज अ यूनिट वो कितने यूजफुल है, कितने हैं, कितने बचे, तो उसकी इंफॉर्मेशन अगर हमारे पास है तो हम सही से यूज़ कर सकते हैं. द रिसोर्सेज विच आर लिमिटेड or non-renewable should be exploited scientifically and should be used only where it is necessary to use them. Means jo resources hai jo limited hai and non-renewable hai usko hame use should be exploited scientifically and should be, to uska jo use hai wo hame scientifically aur kam use karna hai, jab unki zarurat zyada hai tabhi use karna hai hame. Attempts should be made to develop those resources of quantity of which can be increased. Means attempt should be made, वहाँ ज़्यादा करना चाहिए, उसे development करना चाहिए, उस resource का जिनकी quantity है वो ज़्यादा बढ़ाई जा सकती है, वो उसे ज़्यादा उसकी नज़दीक means उसे develop करना चाहिए. The resources which are cheaper and are easily available should not be wasted, but instead they should be used sparingly for future use. Means जो resources है जो cheaper means सस्ते हैं और easily available है उनको waste नहीं करने हैं, do not waste it, but instead they should be used sparingly in future. Means future में हम use कर सकें, ऐसे कम use करना है, उसका utility है वो necessary है तभी उसकी उसको use करना है. Those resources which are in limited quantity should be conserved, finding its alternative option through technical development is favorable in long term. Means जो resources है जो limited quantity में है उनको save करना है, one point, and finding alternative option through technical development, और technical और science के development से जो long term use करने वाले हैं ऐसे alternative option use हैं कि हम इस सोर्स को यूज़ नहीं कर सकते, लाइक पेट्रोल कम होने वाला है तो पेट्रोल के बजाय हम इलेक्ट्रिक पे जाए या सीएनजी नेचुरल गैस यूज़ करें, तो वो एक लॉन्ग टर्म है जो ज़्यादा फेवरेबल है, तो ऐसा यूज़ करना है हमें. नेसेसरी लॉज शुड बी फॉर्म फॉर कंजर्वेशन ऑफ रिसोर्सेज एंड शुड बी एनफोर्स्ड स्ट्रिक्टली. Means some laws should be made by government, should formed for conservation, for saving some resources and should be enforced. कुछ ऐसा law बनाना है जो strictly implementation हो और जो resources, जो limited resources उसे कम use हो सके. Citizens should be well acquainted with all facts associated with the rational usage of resources and a public awareness should be cultivated.
मीन्स एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया शुड बी वेल इक्विप्ड, मीन्स शुड उनके पास नॉलेज होने चाहिए, ऑल द फैक्ट्स डेटा होने चाहिए, और उनके नेशनल यूज़ कैसे कम यूज़ के वैसे ही नॉलेज होनी चाहिए, एंड पब्लिक अवेयरनेस बढ़ानी चाहिए, जैसे करके वो जो हमारे रिसोर्स है कम से कम यूज़ हो सके और जब उसकी ज़रूरत है तभी यूज़ हो सके. नेक्स्ट पॉइंट इज सॉइल फॉर्मेशन. सो जनरली द पार्ट ऑफ द सरफेस ऑफ द अर्थ वेर इन द वेजिटेशन ग्रोज इज नॉन एज सॉइल. वॉट इज द सॉइल? द डेफिनेशन दैट यू हैव टू रिमेंबर, जनरली द पार्ट ऑफ सरफेस, जनरली द पार्ट ऑफ सरफेस ऑफ द अर्थ, नॉट एनीथिंग एल्स, द पार्ट ऑफ द सरफेस ऑफ द अर्थ वेर इन द वेजिटेशन ग्रोज, वेजिटेशन ग्रोज इज नॉन एज सॉइल. सॉइल इसे बोला जाता जो अर्थ है उसकी जो सरफेस का एक पार्ट जहाँ वेजिटेशन ग्रो हो सकता है वो, इट इज़ कॉल्ड सॉइल. द सॉइल इज अ थिन लेयर कंपोज ऑफ वेरियस एलिमेंट्स ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ. और सॉइल किससे बनी हुई है? तो सॉइल इट इज़ अ थिन लेयर, एक तो थिन लेयर है कंपोज ऑफ वेरियस एलिमेंट्स, वेरियस एलिमेंट्स से बना हुआ है ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ की सरफेस पे है. मिनरल्स, ह्यूमिडिटी, ह्यूमस एंड एयर आर मिक्स्ड अविथ, और उसके साथ क्या क्या मिला हुआ है, तो मिनरल्स एंड ह्यूमिडिटी, ह्यूमस एंड एयर वो सारी मिक्स होके अर्थ पे जो सॉइल है वो बनती है. द पेरेंटल रॉक्स लाई बिलो द सॉइल. सॉइल इज फॉर्म ड्यू टू द मटेरियल अवेलेबल थ्रू द डेंडेशन, बायोटिक रेमनेट्स, ह्यूमिडिटी एंड एयर गेट मिक्स्ड अप विथ इट. मीन्स जो सॉइल है, जो सॉइल कैसे फॉर्म होती है, ड्यू टू दी मटेरियल अवेलेबल थ्रू द डेंडेशन. मीन्स डेंडेशन से जो मटेरियल अवेलेबल होता है, जी बायोटिक रेमनेंट्स हैं, जो ह्यूमिडिटी है, एयर है, वो सारी चीज़ें मिक्स होके वो ग्लैंड बनती है. इन अदर वर्ड, सॉइल इज नेचुरल मिक्सचर ऑफ मिनरल्स एंड बायोटिक एनिमल्स विच हैव द कैपेसिटी टू ग्रो एंड डेवलप वेजिटेशन. मीन इन अदर वर्ड्स वी कैन से दैट सॉइल इज अ नेचुरल मिक्सचर ऑफ वॉट? मिनरल्स एंड बायोटिक एनिमल्स विच हैव द कैपेसिटी. वॉट विच हैव द कैपेसिटी? वॉट कैपेसिटी? टू ग्रो एंड डेवलप वेजिटेशन. सॉइल, डिफरेंट टाइप ऑफ सॉइल इन इंडिया. द अपर मोस्ट लेयर ऑफ द क्रस्ट ऑफ अर्थ इज कॉल्ड सॉइल विच कंटेन्स मिनरल्स एंड बायोटिक एलिमेंट्स नेसेसरी फॉर द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ वेजिटेशन. As we seen in upper paragraph, the uppermost layer of crust of the earth is called soil. And what it contains? It contains minerals, some minerals and biotic elements, and necessary for what? For the growth and development of vegetation. Although their proportion is not the same. जी जो minerals and biotic elements है, their proportion is not the same for at everywhere. The soil is the layer of or the surface of matter formed due to the mixture of the scattered material of the parental rocks and vegetation. Means so that we can say the soil is a layer on the surface, ek layer hai ya surface hai of the matter formed due to, ek form hua hai kisse, to the mixture of scattered material, jo material hai jo ab waste ho chuka hai, scattered ka जो टूटते टूटते जो मटेरियल बना है उसे, और जो पेरेंटल रॉक एंड वेजिटेशन, जो नीचे रॉक है, पेरेंटल रॉक है, वेजिटेशन हेल्पफुल है वो. फैक्टर्स ऑफ डिंडक्शन प्रिपेयर वेरी थिन लेयर थ्रू द डिंडक्शन ऑफ रॉक्स. मीन्स रॉक अगर टूटते हैं तो धीरे धीरे उसकी जो जो उस फैक्टर की वजह से, रॉक टूटने की वजह से एक लोअर लेयर बनता है. द ह्यूम्स फॉर्म ड्यू टू द डिसइंटीग्रेशन ऑफ डिके ऑफ द वेजिटेशन और इंसेक्ट इज एडेड टू दिस. मीन्स ह्यूम्स फॉर्म्ड होता है किसके वजह, डिसइंटीग्रेशन ऑफ और डिके ऑफ द वेजिटेशन. अगर वेजिटेशन जो अर्थ पे नीचे दब जाता है और इंसेक्ट होते हैं, वो भी सारी चीज़ मिलके एक ऐड होती है, वो धीरे धीरे वो सड़ जाता है, वो उससे एक लेयर बनता है, इट इज़ कॉल्ड ऑल्सो सॉइल. दिस बायोटिक एलिमेंट्स प्ले एन इम्पोर्टेंट रोल इन द डेवलपमेंट ऑफ वेजिटेशन. और ये बायोटिक एलिमेंट्स है, चाहे वो इंसेक्ट हो, चाहे एनिमल्स हो, सारे मिलके जो बायोटिक एलिमेंट्स है वो एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं डेवलपमेंट, किसका डेवलपमेंट? ऑफ वेजिटेशन. द क्लाइमेटिक इम्पैक्ट इन द ड्यूरेशन ऑफ सॉइल फॉर्मेशन इज सो इम्पोर्टेंट एंड वाइड स्प्रेड
that the soil formed of different types of rocks in the region over a long time is the same. मीन्स जो क्लाइमेटिक इम्पैक्ट है, जो क्लाइमेट इम्पैक्ट है जो सॉइल फॉर्मेशन पे, वो भी इम्पोर्टेंट है. ओके, डिफरेंट अलग अलग क्लाइमेट पे अलग अलग जो उस रॉक है, रॉक की जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ रॉक है, रीजन्स है, वो सारी इफेक्ट उस पर रहती है. सो द सॉइल फॉर्म आउट ऑफ द सेम पेरेंटल रॉक्स अंडर डिफरेंट क्लाइमेट इंक्लूडेड डिफरेंट. मीन्स अगर कोई सेम पेरेंटल रॉक है, सेम रॉक है, बट सॉइल फॉर्मेशन है, अगर क्लाइमेट अलग है, तो इन उसकी इन्फ्लुएंस की वजह से वो डिफरेंट टाइप की जो सॉइल बन जाती है. सॉइल्स आर क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ देयर कलर, क्लाइमेट, पेरेंटल रॉक एंड स्ट्रक्चर एंड ह्यूमिडिटी. जो अगर इंडिया की बात करें तो जो सॉइल्स की जो टाइप्स है उसको क्लासीफाई करना है तो कौन से बेसिस पे कर सकते हैं, तो उसके कलर या क्लाइमेट या पेरेंटल रॉक्स या स्ट्रक्चर या रॉक, उससे हम उसको अलग अलग पार्ट में डिवाइड करते हैं. तो नाउ टाइप ऑफ सॉइल, 8 टाइप्स ऑफ सॉइल. ओके, वी विल कंटिन्यू इन नेक्स्ट लेक्चर. टिल देन जो इतना पॉइंट आज हम पढ़े दैट यू विल लर्न प्रॉपरली. इफ यू हैव डाउट यू कैन आस्क मी. ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग.